अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मेरे चैनल एनिमल्स इन्फॉर्मेशन में वेलकम और खुशामदीद। आज मैं आपको एक जानवर यानी कि पालतू जानवर जो पाकिस्तान में कसरत से पाया जाता है और लोग इसे अब कुछ बहुत से फ़ायदों के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो है डॉग यानी कि कुत्ते। आज मैं इसके बारे में कुछ आपको खसूसियात, इसके रखने के कुछ फ़ायदे यानी कि लोग इसे क्यों रखते हैं और इसके कुछ नुकसानात मैं बताऊँगा कि अगर घर में कुत्ते को रखा जाए तो क्या नुकसान होते हैं। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले ये कहा जाता है कि डॉग या कुत्ते जो कि वो इंसान के सबसे पुराने साथी हैं और मुख्तलिफ़ ज़रूरियात के लिए इंसान इन्हें इस्तेमाल करते हैं। ये जानवर इंसान के साथ करीबी ताल्लुकात बनाते हैं और वफ़ादार बहुत होते हैं कुत्ते। बहुत सी हकायात और रवायात यानी कि बहुत सी मिसालें दी जाती हैं कि कुत्ता बहुत वफ़ादार होता है। और यहाँ मैं आपको कुत्तों के कुछ फ़ायदे बताता हूँ कि लोग इन्हें क्यों इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले ये है कि लोग इनको साथी यानी कि हिफाजत के लिए या अपने घर में रखते हैं, यानी कि रौनक हो या कोई चोर वगैरह ना आए तो लोग इंसानों के सबसे कीमती साथी होते हैं। उनकी वफ़ादारी और मोहब्बत इंसानों को सुकून और खुशी देती है। सबसे पहले तो इनका ये फ़ायदा है। तो दूसरा फ़ायदा ये है कि ये सेफ्टी के लिए घर में कि कोई जानवर अगर किसी के हैं तो वो कुत्ता पाल लेते हैं अपने जानवरों की हिफाजत के लिए, तो यानी कि कोई जानवरों की हिफाजत कर सकें और कोई चोर वगैरह ना आए तो ये उनकी हिफाजत करते हैं। तो तीसरा जो इनका है वो है सेहत। डॉग्स के साथ वक्त गुजारने से स्ट्रेस कम होता है। ये साइंटिफिकली बात बताई गई है कि डॉग्स के साथ वक्त गुजारने से स्ट्रेस कम होता है और फिज़िकल और ज़हनी सेहत को बेहतर बनाता है अगर उनके साथ किया जाए। वॉक्स और खेलने में डॉग्स के साथ वक्त गुजार के बंदा अपना टाइम पास कर सकता है। और चौथी बात यह है कि डॉग्स को ट्रेनिंग दे के, तरबियत दे के उनको मतलब बनाया जा सकता है अपने जैसा उसको कहेंगे वो करेगा। ट्रेनिंग दे के उसके लिए बंदा उससे अपनी हर बात मनवा सकता है। और ये हो गए कुत्ते के रखने के कुछ फ़ायदे। और मैं आपको बताऊंगा कुत्तों के रखने के कुछ नुकसानात। सबसे पहले तो इसका ये नुकसान है कि जो कुत्तों के साथ रहते हैं, कुछ इंसानों में कुत्तों की वजह से वायरस आता है, तो ज़्यादातर बीमारियां जो फैलती हैं जानवरों में वो कुत्ते से ही फैलती हैं। और इसकी ये नुकसान है कि जो इसके साथ रहते हैं लोग, उनको बीमारी जो होती है वो जल्दी लगती है। तो यही है कि कुत्ते को रखें लेकिन अपने इस्तेमाल के लिए, हिफाजत के लिए और जानवरों की हिफाजत के लिए रखें। और कुत्तों की मैं आपको कुछ टाइप्स बताऊंगा जो कि लोग शौक़ के तौर पर रखते हैं। कुत्ते की बहुत सी अक़साम हैं पाकिस्तान में, जैसे कि जर्मन शेफर्ड। ये कुत्ता सुरक्षा और कारोबार के लिए मशहूर है। ये इंटेलिजेंट और वफ़ादार होते हैं। तो दूसरे जो इसकी किस्म है वो है लेब्राडोर रिट्राइवर। दोस्ताना और खुश मिजाज होता है ये कुत्ता इस किस्म का। ये साथियों के लिए मुख्तसर है और ट्रेनिंग के लिए अच्छा है। मतलब इसको ट्रेनिंग दे के आप जो भी काम इसको कहेंगे वो करेगा ये काम। और चौथा है बीगल। कुत्तों जो कि शिकारी हजरात होते हैं वो कुत्ते रखते हैं इस किस्म के बीगल। ये जासूस और खेलने वाले होते हैं। बीगल छोटे और मासूम जानवर होते हैं। और गोल्डन रिट्राइवर, ये कुत्ते की ऐसी किस्म है मतलब जो कि दोस्ताना और मासूम होते हैं। इनका रंग गोल्डन कलर का होता है, गोल्डन होते हैं। ये बच्चों के साथ मतलब छोटे होते हैं तो बच्चों के साथ खेलने के लिए इनको घर में रखा जाता है। और पांचवी जो इसकी किस्म है बुलडॉग। बुलडॉग बहुत ही बड़े होते हैं, शिकारी कुत्तों के मानंद होते हैं, लाजिम और शांत होते हैं। बुलडॉग्स मजबूत और खुश दिल होते हैं, तो लोग अक्सर इनको भी अपने घरों में पाल लेते हैं। तो ये थी आज डॉग के बारे में इंफॉर्मेशन, कुत्तों के बारे में इंफॉर्मेशन। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।